हेलो दोस्तों, टेक्निकल मैकेनिक सहीम। आज ना मेरे पास फिर से आ गया है BLDC मोटर, जो कि ई रिक्शा का मोटर है। इसका सेंसर की हालात देखिए, कुछ इस तरह से हुआ है। इसका पूरा एकदम से ख़त्म हो चुका है, ठीक, यानी कि टूट गया है। तो ऐसा क्यों हुआ है, किन कारणों से ऐसा हुआ है और इस गाड़ी में प्रॉब्लम क्या थी, आज की इस वीडियो में हम सारा का सारा बताने वाले हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो जो भाई भी हमारे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको पता है कि हमारे चैनल पर डेली लाइफ से जुड़ी हुई हर तरह की टेक्निकल वीडियो आते रहते हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि हर तरह की टेक्निकल से रिलेटेड हमें नॉलेज मिले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि टेक्नीशियन भाई है कि छोटे छोटे फॉल्ट के लिए हमें बहुत ही ज़्यादा पैसा चार्ज कर लेते हैं कभी कभी। तो ये चैनल आपके लिए बेस्ट है, आप चाहें तो सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, बाकी आपकी मर्ज़ी। तो यहाँ पर देखिए, ये गाड़ी में प्रॉब्लम क्या कर रही थी कि गाड़ी जब भी एक्सीलेटर ले रहे थे तो शुरुआती दौर पे धड़ धड़ कर रही थी, है ना। और जैसे एक्सीलेटर मतलब कि धड़ धड़ कर रही थी और पिकअप भी नहीं ले पा रही थी। तो उसका रीज़न, और ये क्या है कि एजेंसी में से मैं अभी मोटर लेके आया हूँ, उन्होंने खोल दिया था। यहाँ पे इसका ये बैठता है जो कि केबल, और यहाँ पे केबल बैठ नहीं पा रहा है। ये देखिए यहाँ पे बहुत ही टाइट हो रहा है, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पे सेंसर का केबल बैठता है, ठीक। तो ये जो है यहाँ पे क्यों नहीं बैठ पा रहा है, क्योंकि ये मोटर रीवाइंडिंग हुआ था, और जब रीवाइंडिंग हुआ था तो उन्होंने सही से इसका केबल फिटिंग नहीं किया, जिसके कारण ये हो रहा है कि यहाँ पे बैठ नहीं पा रहा है। वो हो सकता है कि मैग्नेट से रोटर, जो कि ये मैग्नेट है और उसका रोटर, वो चिपक कर इसको तोड़ दिया होगा, ठीक, इसको तोड़ दिया है, ये देखिए। और एजेंसी वाले जब कि खोल रहे थे वहाँ पे जब मैंने गया था तो ऐसे ही सेम कंडीशन में मेरे को मिला। वो बोल रहे थे कि तोड़ा हुआ था। तो मैं एक दिमाग लगाया कि जब ये तोड़ा हुआ था तो फिर चल क्यों रहा था। और जब मैंने इसको ठीक भी कर दिया, इसका सेंसर भी ठीक कर दिया, तो भी ये वैसे ही सेम टू सेम प्रॉब्लम कर रहा था। तो ऐसा मेरे को लगता है कि ये खोलने में इसका सेंसर टूटा हुआ है, ठीक। लेकिन अब पता नहीं क्या, वो तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये मेरे को लगता है कि उन्होंने, एजेंसी वाले बोल रहे थे ये ऐसे ही टूटा हुआ था। लेकिन मेरे को जहाँ तक ये नॉलेज है, मैं सोच रहा हूँ कि इसको खोलने में उन्होंने, एजेंसी वाले ने तोड़ दिया। तो ये यहाँ पे बैठता है। तो चलिए, फाइनली कोई सा भी है उसको हम इग्नोर करते हैं, फाइनली मुद्दे की बात करते हैं कि इसमें क्या दिक्कत है और अभी भी ठीक हुआ या नहीं। तो मैंने इसको मतलब कि सही से पूरा का पूरा वायर फिर से निकाला, और निकालने के बाद अच्छे से इसको जहाँ पे बैठना चाहिए वहाँ पे इसको अच्छे से बैठाकर और फिटिंग कर दिया। आपको दिखाऊंगा भी आगे वीडियो में कैसे फिटिंग किया, और अच्छे से फिटिंग हो गया। इसका वायर बिल्कुल से भी ज़्यादा टाइट नहीं है, और ये देखिए एकदम से बिल्कुल टाइट नहीं है। लेकिन इसको फिटिंग करने के बावजूद भी फिर से वही प्रॉब्लम कर रही है। तो इसका मतलब ये है कि इसमें मैग्नेट की जो चार्ज है वो बहुत ही कम हो गया है, जिसके कारण ऐसी प्रॉब्लम कर रहा है। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।